क्विक फैक्ट्स में स्वागत है। आप तो अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में जाना ही होगा। वो रेन फॉरेस्ट देखने में बहुत खूबसूरत होता है। इस फॉरेस्ट में 6.7 स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ है। बहुत सारे स्पीशीज इस फॉरेस्ट में हैं। इसमें करीब 40,000 प्लांट स्पीशीज, 3,000 मछली के स्पीशीज और 1300 बर्ड स्पीशीज होते हैं। साइंटिस्ट का मानना ये है कि और भी बहुत स्पीशीज इस अमेज़न फॉरेस्ट में है, उनको ढूंढा जा रहा है। आपको अमेज़न रेन फॉरेस्ट के ये इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानकर कैसा लगा कमेंट पे बताएं और ऐसी इंटरेस्टिंग क्विक फैक्ट्स के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।